वृत्तेन ही भवत्यार्य न धनेन न विद्यया। Every government servant has to observe sense of discipline and promote loyalty to the government of India, as envisaged in various codes and manuals, and it's a common knowledge that they are difficult to understand and apply. As such, there was an acute need to clarify and visualize the relevant material. To fulfill this need, the Controller of Defence Account, Regional Training Centre, Lucknow, has brought out a visual illustration of procedures and application of the Government of India orders after considerable labour, detailed research and deep study by his team members. In the beginning of the film, the CCS-CCA Rules 1965 have been thoroughly narrated in audio form. Moreover, procedures have been dramatized to make the concept more lucid at second stage. The film has been concluded by an in-house live question answer sessions on the subject in third part. The unique feature of this documentary is that the CCS-CCA Rules 1965 has been given the importance it deserves. It is no exaggeration to say that this documentary is so comprehensive in its scope of dealing with so vital an aspect of government administration as service discipline. The DoD fraternity will find this film so indispensable for widening the knowledge of personal conduct and discipline. I find it worthy to congratulate the Controller Defence Accounts Regional Training Centre RTC Lucknow and his team for taking such noble initiative and benefiting all with his efforts. Judicious and expeditious conduct of the disciplinary proceedings is one of the absolutely essential requirements for bringing about efficiency in administration. A plethora of literature is available for the guidance of the key actors associated in this process, viz. Inquiry officers, presenting officers, defense assistants, etc. In discharge of their duties, they are primarily guided by the principles of natural justice and various government rules and orders on the subject. It is imperative that all concerned acquaint themselves thoroughly with these principles, rules and regulations before discharging their respective roles in the conduct of disciplinary proceedings. Non-adherence to such essentials may lead to adverse consequences and vitiate the proceedings, thus delaying the cases. A necessity was therefore felt by the RTC Lucknow to highlight some of the most essential aspects of disciplinary proceedings and for assisting the inquiry officers, etc., to comprehend the factors which have a potential to vitiate the proceedings through hands-on visual presentation. It is really heartening that the CDA training Lucknow and his able team of officers have very painstakingly prepared a very useful script and captured it in a documentary so that even a layman can understand the most important essentials of a disciplinary proceeding. The writer of the script and the various actors who have contributed in the preparation of the video film deserve special kudos for their innovative approach and simplifying an otherwise complex subject for the benefit of the diverse stakeholders. I hope that this documentary would be extremely beneficial for all of them and lead to excellent outcomes. मित्रों, हमारा विभाग केंद्रीय सरकार के विभागों में सबसे पुराने विभागों में से एक है। हमारे विभाग के अधिकारी एवं कर्मचारीगण अपने उत्कृष्ट कार्यों के लिए पूरे देश में जाने जाते हैं। इसके बावजूद भी प्रायः यह देखा गया है कि अनुशासनात्मक कार्रवाई के दौरान हमारे विभाग के अधिकारियों से कई प्रकार की त्रुटियां हो जाती हैं, जैसे कि चार्जशीट बनाने में प्रासंगिक डॉक्यूमेंट्स की जगह पर अप्रासंगिक डॉक्यूमेंट्स संलग्न कर दिए जाते हैं। इंक्वायरी के दौरान प्रायः यह देखा गया है कि
CCA रूल्स 1965 में दिए गए प्रावधानों का उचित पालन नहीं किया जाता है, जैसे कि प्रिलिमिनरी हियरिंग के समय में जो प्रश्न आयोग को CO से पूछना चाहिए उसकी जगह पर PO CO से प्रश्न पूछता है, जो कि पूरी कार्रवाई को विशीट कर देता है। इसी तरह की अन्य विसंगतियों को देखते हुए RTC लखनऊ ने ट्रेनिंग एडवाइजरी कमेटी मीटिंग में इस मुद्दे को रखा और TAC के सभी सदस्यों ने आम सहमत से यह निर्णय लिया कि RTC लखनऊ अनुशासनात्मक मामलों पर एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म तैयार करें, जिससे कि अनुशासनात्मक कार्रवाई पर होने वाले प्रशिक्षण से हमारे अधिकारियों एवं कर्मचारियों को स्पष्ट दिशा निर्देश प्राप्त हो सके। इसी पृष्ठभूमि में यह फिल्म तैयार की गई है। इसे बनाते समय नॉर्म्स ऑफ नेचुरल जस्टिस, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस तथा CCA रूल्स 1965 के प्रावधानों का पूरा ध्यान रखा गया है, जिससे कि यह विभाग के अधिकारियों एवं कर्मचारियों के लिए सहायक सिद्ध हो सके। इस फिल्म के प्रेरक रहे श्री संजीव कुमार, प्रधान नियंत्रक मध्य कमान का मैं विशेष रूप से आभारी हूँ, जिनके बिना इस फिल्म का निर्माण असंभव था। इस डॉक्यूमेंट्री को बनाने में RTC लखनऊ के अधिकारियों एवं कर्मचारियों का अभूतपूर्व योगदान रहा है, जिसके लिए वह सभी बधाई के पात्र हैं। साथ ही इस फिल्म के निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए मैं श्री हेमंत चक्रवर्ती एवं श्री मन्नू के प्रति आभार प्रकट करता हूँ, क्योंकि इनके सहयोग के बिना इस फिल्म का वर्तमान स्वरूप संभव नहीं था। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, इंडक्शन कोर्स में आए हुए ट्रेनीज को मैं उनके इस फिल्म में शानदार अभिनय के लिए भूरी भूरी प्रशंसा करता हूँ, जिन्होंने ट्रेनिंग के अलावा अतिरिक्त समय में अपने नियत किरदार के माध्यम से इस फिल्म को आकर्षक एवं जीवंत बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। मैं आशा करता हूँ कि इस फिल्म को देखने के बाद विभाग के अधिकारी एवं कर्मचारी निश्चित रूप से लाभान्वित होंगे। धन्यवाद। मित्रों नमस्कार। प्रायः ऐसा देखा गया है कि अनुशासनिक मामलों में नियमों की अनदेखी करने या चार्ज्ड ऑफिसर को उचित अवसर न प्रदान करने के कारण बहुत से मामले न्यायालयों में विशेष हो गए हैं। चूंकि विभाग में इंक्वायरी ऑफिसर्स की पूर्णकालिक नियुक्ति नहीं है और ऐसे मामलों में दक्ष व कुशल अधिकारियों की संख्या बहुत कम है, अतः इससे संबंधित अधिकारियों के प्रशिक्षण की बहुत आवश्यकता है। इसी लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए क्षेत्रीय प्रशिक्षण केंद्र लखनऊ ने यह निर्णय किया कि एक ऑडियो विजुअल फिल्म बनाई जाए, जो अनुशासनिक मामलों को समझने में सहायक सिद्ध हो। इस चलचित्र के 3 भाग हैं। प्रथम भाग में नियमों एवं उपनियमों को स्पष्ट करने का प्रयास किया गया है। दूसरे भाग में एक काल्पनिक विभागीय जांच का नाट्य रूपांतरण के माध्यम से प्रस्तुतीकरण किया गया है तथा अंत में प्रश्नोत्तरी के माध्यम से लोगों के मनों में जो और जिज्ञासाएं रह गई हैं उनको भी शांत करने का प्रयास किया गया है। आशा की जाती है कि
यह डॉक्यूमेंट्री फिल्म अनुशासनिक मामलों को समझने एवं विभागीय जांच करने की प्रक्रिया में एक मील का पत्थर सिद्ध होगी। Relation between master and servant implies that if the servant does not perform his duties honestly, faithfully and with devotion to duty, the master can dispense with the services straight away. Master has got every right to hire and fire, but relation between the government and the government servant are based on different footing. The services of the government servant could be dispensed with if he commits a criminal offense or violates the provisions of the conduct rules. Government expects its employees ordinary norms, decency, morality and certain standard of conduct even in their private life. Accordingly, the Government of India formulated CCS Conduct Rules 1964 for ensuring do's and don'ts by the central government servants. Rule 3 of CCS Conduct Rules provides that every government servant shall at all times maintain absolute integrity, devotion to duty, and do nothing which is unbecoming of a government servant. Generally, theft, fraud, dishonesty, giving or taking bribes, or illegal gratification, etc., may be called acts of omission and commission as misconduct. Whenever acts of misconduct or misbehavior are found to have been taken place, some disciplinary action is initiated against the delinquent, which has to be in conformity with the natural justice as well as constitutional provisions. Natural justice comprises four important principles, namely, no one should be condemned unheard, no one shall be a judge in his own cause. Justice should not only be done, but should manifestly appear to have been done, and the final order must be a speaking order. Further, Article 311(1) of Indian Constitution says, no person shall be dismissed or removed by an authority subordinate to that by which he was appointed. Article 311(2) of our Constitution says, no such person as aforesaid in Article 311(1) shall be dismissed or removed or reduced in rank except after an inquiry in which he has been informed of the charges against him and given a reasonable opportunity of being heard in respect of those charges, which means a major penalty cannot be imposed by a disciplinary authority without holding an inquiry in which the charged official is given reasonable opportunity to defend himself. Central Civil Services Classification Control and Appeal Rules 1965 shall apply to every government servant, including civilian government servants in the defense services, but shall not apply to any railway servant,
member of All India Services, person in casual employment, person subject to discharge from service on less than 1 month's notice, and any person for whom special provisions is made with the previous approval of the President. It is absolutely necessary that the procedure as laid down in these rules and various instructions issued thereunder are required to be followed rigidly. Any failure to observe the proper procedure, either willfully or through gross negligence, is liable to vitiate the entire proceedings, rendering them null and void. In case of Defence Accounts Department, appointing authorities cum disciplinary authorities may be seen in two parts, one at headquarters level and the other in regional and functional controller level. At headquarters level, CGDA is the appointing authority for senior AO, AO and Hindi officer, and so is he the disciplinary authority for them. And for all other posts, including WO and SPS, Deputy CGDA Admin is the appointing authority and also the disciplinary authority. At PCD and CDA level again, CGDA is the appointing authority for senior AO, AO and Hindi officer, and so is he the disciplinary authority for them. For all other posts, including WO and SPS, PCDA or CDA is the appointing authority and also the disciplinary authority capable of imposing any penalty under Rule 11 of CCA Rules 1965, while JCDA, DCDA, ACDA holding the charge of administration may be disciplinary authority capable of imposing minor penalties. Thus, whenever any act of omission or commission on the part of a government servant amounting to misconduct or misbehavior comes to light, the first step is to get it investigated. This is termed as preliminary investigation or preliminary inquiry. The purpose of preliminary inquiry is prima facie determination of a case for the institution of departmental proceedings, collection of all available evidence, that is, relevant documents and written signed statements of witnesses. By going through the evidences, the appropriate authority decides whether prima facie case exists for initiation of formal disciplinary proceedings or not. Once decided for instituting formal disciplinary proceedings against the charged official, the disciplinary authority has to decide whether action should be taken for imposition of major penalty or minor penalty. It has to be borne in mind that the nature of disciplinary action and quantum of punishment should not be disproportionate to the gravity of the offence alleged to have been committed. As per Rule 11 of CCA Rules 1965, censure, withholding of promotion, recovery from pay of the whole or part of any pecuniary loss caused to the government by negligence or breach of orders, reduction to a lower stage in time scale of pay by one stage for the period not exceeding 3 years without cumulative effect and not adversely affecting pension, and withholding of increments of pay are the minor penalties. Likewise, reduction to a lower stage in a time scale of pay
by one stage for a period exceeding 3 years with cumulative effect and adversely affecting pension. Reduction to lower time scale of pay, grade, post or service for a period to be specified in the order of penalty, compulsory retirement, removal and dismissal from service are the major penalties. In case of disciplinary proceedings for a minor penalty, the disciplinary authority informs the employee concerned in writing of the proposal to take action against him. A copy of the statement of imputation of misconduct or misbehavior is handed over to him. He is given such time as may be considered reasonable, ordinarily not exceeding 10 days, for making such representation as he may wish to make against the proposal. It is sent to him along with the memorandum signed by the disciplinary authority. Care should be taken that no expression of opinion is given in the wording of the charge. The rule or order broken should be quoted. The statement of allegations should contain a dispassionate and objective enumeration of the events or succession of facts and any corroborative material on which it is proposed to rely for bringing home the charge. In minor penalty cases, the accused officer is not allowed inspection of records for preparing his defense. However, where documentary evidence provides the main grounds for the proposed action, request for inspection of records should be considered by the disciplinary authority on merits. After taking into consideration the representation made or without it, the disciplinary authority will proceed to record its finding on each imputation of misconduct or misbehavior. If the allegations are not proved, the employee may be exonerated. The intimation of such exoneration has to be sent to the employee in writing. If the allegation stands substantiated, the disciplinary authority may impose upon him any of the minor penalty which he is competent to impose. If it is felt that a penalty other than the one which he is competent to impose should be imposed, all the relevant records should be submitted to the appropriate authority for consideration and necessary action. In case a decision has been taken by the competent authority to start disciplinary proceedings for a major penalty, that authority will draw up a charge sheet on the basis of material gathered during the preliminary investigation. A charge sheet is defined as prima facie proven essence of allegation. It should indicate the rule violated and expected standard of behavior, and also needs of keeping records for consideration and decision should be clearly stated. Vagueness should be eliminated in the charge sheet, and the opinion should not be expressed preliminary investigation or CVC's first step advice should not be mentioned in the charge sheet. The charge sheet consists of 4 annexes. Annex 1 contains statement of articles of charge. Annex 2 contains statement of imputation of misconduct or misbehavior in support of articles of charge. Annex 3 contains list of documents with which the articles of charge are proposed to be sustained. And Annex 4 contains list of witnesses by whom the articles of charge are proposed to be sustained.
The charge sheet is served to the concerned government servant with information about holding of an inquiry against him. He is asked to submit his written statement of defense within specified time. It is normally 10 days. He or she is also asked to state whether he or she desires to be heard in person. In case he or she admits all the charges, the disciplinary authority may take evidence accordingly and record its finding on each article of charge and pass final orders. If any or all of the charges are not admitted by the government servant in his written statement, or he wants to be heard in person, or if no written statement of defense is received by the specific day, the disciplinary authority may itself inquire into charges which are not admitted, or appoint an inquiry officer to inquire into the truth of the charges. The inquiry officer should be of a sufficiently senior rank officer, not to be one who has been associated with the investigation or handling of case, or against whom allegation of bias might be leveled. The inquiry officer must not be related to the subject matter of inquiry, and he should conduct the inquiry independently, dispassionately, objectively, and without bias. The disciplinary authority appoints an officer who is well conversant with the case as well as the particular rules involved in the case as presenting officer. The presenting officer, on behalf of disciplinary authority, presents the case before inquiry officer in support of the charges. Presenting officer should not be a person who has to appear as witness. To enable the inquiry officer to hold the inquiry, certain documents are furnished to him by the disciplinary authority. These are a copy of articles of charge, statements of imputations of misconduct, a list of documents, a list of witnesses, copies of the statements of witnesses, if any recorded during the preliminary inquiry oblique investigation, a copy of memorandum addressed to the government servant charged, evidence proving the delivery of the relevant documents to the government servant charged, copy of the statement of defense, if any submitted by the government servant, orders appointing the inquiry officer and the presenting officer. The original documents should normally be kept with the presenting officer, and only if there is no presenting officer, these should be sent to the inquiry officer. On being appointed as inquiry officer, the officer appointed so should check his appointment letter and its enclosures to ensure that everything is in order. Fix a date for preliminary hearing falling within 10 days and issue notice to both the presenting officer and the charged official, asking them to present themselves for a preliminary hearing at the appointed place, date, and time, and ascertain if presenting officer is a legal practitioner, ask the charged official to intimate the name of his defense assistant. Disciplinary authority's permission is required in case defense assistant is to be a legal practitioner. If the presenting officer is a legal practitioner,
no such permission is necessary. The inquiring officer should take particular care while giving its finding on the charges to see that no part of the evidence which the government servant was not given an opportunity to refute, examine or rebut has been relied on against him. He should also not start assuming the correctness of the imputations or the defense version. His first duty is to study and understand the department's case and the defense version thoroughly. He must probe into what has happened, where and when. His assessment should be based on evidence, oral or documentary, adduced before him. Role of the inquiry officer is limited to determine if the charges have been proved, not proved, disproved or partially proved. Inquiry officer is not required to suggest any penalty. The report of the inquiring authority is to assess the disciplinary authority to come to the conclusion about the guilt of the charged official. But its findings are not binding on the disciplinary authority. The disciplinary authority should apply its own mind and come to its own conclusion on the basis of the evidence, oral as well as documentary adduced during the oral inquiry. The disciplinary authority will also examine if all the evidence has been processed logically, leading to a reasonable and convincing conclusion. Care should be taken that innocent is not punished. हेलो फ्रेंड्स, अब तक के ऑडियो इलस्ट्रेशन से आप डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग से संबंधित नॉर्म्स ऑफ नेचुरल जस्टिस, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस एवं सीसीएस कंडक्ट रूल्स 1964 तथा सीसीएस सीसीए रूल्स 1965 से अवगत हो चुके होंगे। हमारे आगे के वीडियो इलस्ट्रेशन में आप देखेंगे कि किस तरह से एमईएस के एक असिस्टेंट इंजीनियर पीसीडीए सेंट्रल कमांड को एक कंप्लेंट भेजते हैं, जिनमें उन्होंने पीसीडीए ऑफिस के पे सेक्शन में पोस्टेड एक सीनियर ऑडिटर के ऊपर आरोप लगाया है कि उन्होंने उनके एमएससीपी बिल को पास करने के लिए कुछ पैसों की मांग की है तथा पैसे ना देने के कारण उनका बिल समय से नहीं पास किया गया है। मामले के संज्ञान में आने पर सक्षम अधिकारी प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन का आदेश देते हैं और प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन में आने वाले एविडेंस सीनियर ऑडिटर के अगेंस्ट प्रतीत होते हैं तथा मामला मेजर पेनल्टी का प्रतीत होता है। इस पर डिसिप्लिनरी अथॉरिटी संबंधित सीनियर ऑडिटर को मेजर पेनल्टी के लिए चार्जशीट इशू करने का निर्णय लेते हैं। चार्जशीट के एनेक्सर वन में सर्वप्रथम आरोपों की संक्षिप्त व्याख्या की गई है, जिसमें एमएससीपी एरियर्स बिल को पास करने के लिए पैसे की मांग करना एवं पैसे ना देने पर उसे समय से ना पास करना शामिल है। तत्पश्चात इन्हीं आरोपों को एक सर्टेन आर्टिकल्स ऑफ चार्ज के रूप में पेश किया गया है, जो कि हैं लैक ऑफ इंटीग्रिटी, लैक ऑफ डिवोशन टू ड्यूटी एंड एक्ट अनबिकमिंग ऑफ अ गवर्नमेंट सर्वेंट। चार्जशीट के एनेक्सर टू में जिसे स्टेटमेंट ऑफ इम्प्यूटेशन ऑफ मिसकंडक्ट एंड मिसबिहेवियर कहते हैं, इन्हीं आर्टिकल ऑफ चार्ज को सिद्ध करने के लिए उनके सपोर्ट में इन्हीं आरोपों की विस्तृत व्याख्या की गई है। एनेक्सर थ्री जो कि लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स रखता है, उसमें नंबर एक एमएससीपी एरियर्स बिल और नंबर दो
शिकायतकर्ता की कंप्लेंट शामिल है। चार्जशीट के एनेक्सर चार में जो कि लिस्ट ऑफ विटनेसेस रखता है, उसमें स्वयं शिकायतकर्ता असिस्टेंट इंजीनियर मिस्टर अतुल कुमार हैं एवं उनके जूनियर इंजीनियर श्री विशाल दिवाकर हैं। संबंधित सीनियर ऑडिटर, जिसे कि अब हम चार्ज ऑफिशियल के नाम से जानेंगे, उन्हें चार्जशीट इशू करने के साथ ही डिसिप्लिनरी अथॉरिटी 10 दिन का समय देते हैं उन्हें अपना स्टेटमेंट ऑफ डिफेंस सबमिट करने के लिए। इन्हीं 10 दिनों में चार्ज ऑफिशियल स्टेटमेंट ऑफ डिफेंस डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को सबमिट कर देते हैं, जिसमें वे चार्जशीट में लगाए गए सभी आरोपों से इनकार करते हैं। चार्ज ऑफिशियल के स्टेटमेंट ऑफ डिफेंस से संतुष्ट न होने के कारण डिसिप्लिनरी अथॉरिटी इंक्वायरी कंडक्ट कराने का निर्णय लेते हैं और इसके लिए वो इंक्वायरी ऑफिसर एवं प्रेजेंटिंग ऑफिसर की नियुक्ति करते हैं। इंक्वायरी ऑफिसर अपना नियुक्ति पत्र पाने के पश्चात प्रेजेंटिंग ऑफिसर तथा चार्ज ऑफिशियल को नोटिस इश्यू कर प्रिलिमिनरी हियरिंग के लिए उपस्थित होने का आदेश देते हैं। आज प्रिलिमिनरी हियरिंग का पहला दिन है, आइए देखते हैं प्रिलिमिनरी हियरिंग के पहले दिन में क्या होता है। सर्वश्रेष्ठ हो, सर्वप्रिय हो, कार्य करें सर्वोत्तम, यही हमारा मूल मंत्र हो, यही हमारा लक्ष्य परम। सर्वश्रेष्ठ हो, सर्वप्रिय हो, कार्य करें सर्वोत्तम। मैडम जी, यस, कोई सुधांशु जी आए हुए मिलने के लिए, क्या उन्हें भेज दूं? भेज दीजिए। जी मैम। मैडम। यस स्वामी। गुड मॉर्निंग मैडम। गुड मॉर्निंग मैडम, मैं सुधांशु साहू हूँ। जी ईस्ट लखनऊ के असिस्टेंट इंजीनियर श्री अतुल जी की कंप्लेंट के केस में मैं ही प्रेजेंटिंग ऑफिसर नियुक्त हूँ और आज प्रिलिमिनरी हियरिंग के लिए आया हूँ। ठीक है, बैठिए। थैंक यू मैडम। सुधांशु जी, आप कहाँ पोस्टेड हैं? मैडम, इस समय मैं पीसीडीएस सेंट्रल कमांड के मेन ऑफिस में पोस्टेड हूँ। वहाँ पे कौन सा सेक्शन देख रहे हैं आप? अभी मैं स्टोर सेक्शन देख रहा हूँ मैडम। अच्छा, स्टोर सेक्शन देख रहे हैं। स्टोर सेक्शन के इंचार्ज कौन है? इस समय स्टोर सेक्शन के इंचार्ज श्री के एल अस्थाना जी हैं। अच्छा, अस्थाना जी से पहले कोई मिस्टर खरे सर थे? हाँ मैडम, इससे पहले मिस्टर ए बी खरे थे। सुधांशु जी, इससे पहले भी किसी केस में प्रेजेंटिंग ऑफिसर रहे हैं आप? यस मैडम, इससे पहले भी मैं दो केसों में प्रेजेंटिंग ऑफिसर रह चुका हूँ। मैडम जी, कोई राहुल जी आए हैं मिलने के लिए, क्या मैं भेज दूँ? हाँ भेज दीजिए। जी मैडम। मैडम। यस कमी। नमस्ते मैडम। नमस्ते मैडम, मैं राहुल कुमार मैडम, पीसीडीएस सेंट्रल कमांड से आया हूँ और एमएस वाले केस में चार्ट ऑफिशियल मैं हूं मैडम। बैठिए। थैंक यू मैडम। राहुल जी, आप पीसीडीए में कब से पोस्टेड हैं? मैडम, पीसीडीए में मैं पिछले 4 साल से पोस्टेड हूं। इससे पहले कहां पोस्टेड थे? इससे पहले मैं जबलपुर में था। ओके। ठीक है, हेयरिंग शुरू करते हैं। जी मैडम। हेयरिंग शुरू करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं कि ये पूरी इंक्वायरी क्वासी जुडिशियल नेचर की है, तो इस पूरी इंक्वायरी के दौरान हमें इसकी सैंक्टिटी को बनाए रखना है। जी मैडम।
राहुल जी। जी मैडम। क्या आपको पता है कि मैं आपकी इंक्वायरी ऑफिसर हूँ? हाँ मैडम, मुझे पता है। आपको मेरी इंक्वायरी ऑफिसर होने में कोई आपत्ति तो नहीं है? नहीं मैडम, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। राहुल जी, क्या आपको चार्जशीट प्राप्त हो गई है? जी मैडम, मुझे चार्जशीट प्राप्त हो गई है। तो आपने चार्जशीट में उल्लिखित सभी आरोपों को पूरी तरह से समझ लिया है? हाँ मैडम, मैंने सारे आरोप अच्छी तरीके से समझ लिए हैं। क्या आप अपना आरोप स्वीकार करते हैं? नहीं मैडम, आरोप स्वीकार करने का तो सवाल ही नहीं उठता। राहुल जी, यहाँ आपको हाँ या ना में जवाब देना है। आप अपना आरोप स्वीकार करते हैं या नहीं करते हैं? नहीं मैडम, मैं आरोप स्वीकार नहीं करता। आप अपना डिफेंस स्वयं करना चाहेंगे या डिफेंस असिस्टेंट की मदद लेना चाहेंगे? मैडम, मैं अपना डिफेंस अपने डिफेंस असिस्टेंट की मदद से करना चाहूंगा। आपके डिफेंस असिस्टेंट कौन है? मेरे डिफेंस असिस्टेंट श्री आकाश शर्मा जी है। आकाश शर्मा जी एक लीगल प्रैक्टिशनर तो नहीं है? क्योंकि यहाँ सुधांशु जी जो कि प्रेजेंटिंग ऑफिसर है वो एक लीगल प्रैक्टिशनर नहीं है। नहीं मैडम, मेरे डिफेंस असिस्टेंट भी लीगल प्रैक्टिशनर नहीं है। आपके डिफेंस असिस्टेंट सर्विंग गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या रिटायर्ड गवर्नमेंट एम्प्लॉय है? मैडम, मेरे डिफेंस असिस्टेंट सर्विंग गवर्नमेंट एम्प्लॉय है जो वर्तमान में पीसीडीए सेंट्रल कमांड में पोस्टेड है। आपके डिफेंस असिस्टेंट के पास इस समय कितने केस हैं? मैडम, इस वक्त उनके पास सिर्फ मेरा ही केस है। यह रहा उनका एक्सेप्टेंस लेटर जिसमें इस बात का उल्लेख भी है। क्या आप डॉक्यूमेंट्स का इंस्पेक्शन करना चाहेंगे? जी मैडम, मैं डॉक्यूमेंट इंस्पेक्ट करना चाहूंगा। सुधांशु जी, आप चार्जशीट के एनेक्सर 3 में शामिल सभी डॉक्यूमेंट्स का इंस्पेक्शन राहुल जी को 5 दिन के अंदर करवाकर मुझे इन्फॉर्म कीजिए। ठीक है मैडम, मैं 5 दिनों के अंदर एनेक्सर 3 में शामिल सारे लिस्टेड डॉक्यूमेंट का इंस्पेक्शन राहुल जी द्वारा करा के आपको सूचित करता हूँ। ठीक है, थैंक यू। राहुल जी। जी मैडम। क्या आपको अपने डिफेंस के लिए किसी एडिशनल डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होगी? जी मैडम, मुझे कुछ एडिशनल डॉक्यूमेंट की आवश्यकता है। तो मुझे उन डॉक्यूमेंट्स का विवरण, उनकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी का नाम और उसकी प्रासंगिकता को दर्शाते हुए 10 दिन के अंदर आप सूचित करेंगे। ठीक है। क्या आप अपने डिफेंस के लिए कोई विटनेस लाना चाहते हैं? जी मैडम, मैं कुछ विटनेस लाना चाहूंगा। तो मुझे उन विटनेसेस का विवरण, उनकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी का नाम और उसकी प्रासंगिकता को दर्शाते हुए 10 दिन के अंदर इन्फॉर्म कीजिए। ठीक है मैडम। मैं नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग 5 मई 2016 फिक्स करती हूँ। आप लोग सहमत हैं? ओके मैडम। नाउ द हियरिंग इज अर्जेंट टिल फर्दर डेट। थैंक यू। आप लोग पीए के रूम में वेट कीजिए, मैं डेली ऑर्डर शीट तैयार करवाती हूँ।
मैडम जी ऑर्डर शीट। आप लोग डेली ऑर्डर शीट पढ़ लें और यदि सहमत हैं तो इस पर अपने अपने हस्ताक्षर कर दें। इस बीच प्रेजेंटिंग ऑफिसर चार्ज ऑफिशियल को एनेक्सर 3 में लिस्टेड डॉक्यूमेंट्स इंस्पेक्ट करवाते हैं और इसकी सूचना इंक्वायरी ऑफिसर को प्रेषित करते हैं। साथ ही चार्ज ऑफिशियल अपने डिफेंस में एडिशनल डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट तथा डिफेंस विटनेसेस की लिस्ट इंक्वायरी ऑफिसर को प्रेषित करते हैं। आइए देखते हैं आगे क्या होता है। आज की कार्रवाई शुरू करते हैं। सुधांशु जी, क्या आपने राहुल जी को चार्जशीट के एनेक्सर 3 में शामिल सभी लिस्टेड डॉक्यूमेंट इंस्पेक्ट करवा दिए हैं? यस मैडम, मैंने राहुल जी को सारे लिस्टेड डॉक्यूमेंट इंस्पेक्ट करा दिए हैं और इसकी सूचना भी आपको प्रेषित कर चुका हूँ। क्या आपने सभी लिस्टेड डॉक्यूमेंट्स इंस्पेक्ट कर लिए हैं? जी मैडम। तो क्या आप उनसे पूरी तरह से संतुष्ट हैं? हाँ मैडम, मैं संतुष्ट हूँ। आपको इस संबंध में और कुछ तो नहीं कहना है? मैडम, मुझे लिस्टेड डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी उपलब्ध नहीं कराई गई है, जो मेरे डिफेंस के लिए बहुत जरूरी है। यद्यपि फोटोकॉपी देने का कोई प्रावधान तो नहीं है, आप केवल नोट्स या एक्सट्रैक्ट ही ले सकते हैं। फिर भी मैं प्रेजेंटिंग ऑफिसर से कहती हूँ कि वे आपको फोटोकॉपी उपलब्ध करा दें। ठीक है। राहुल जी, क्या आपने अपने डिफेंस के लिए एडिशनल डॉक्यूमेंट्स और विटनेसेस की लिस्ट तैयार कर ली है? जी मैडम, मैंने लिस्ट तैयार कर ली है, जिसे मैं आपके निर्देशानुसार पहले भी भेज चुका हूँ। राहुल जी, आपने एडिशनल डॉक्यूमेंट्स के रूप में 4 डॉक्यूमेंट्स की मांग की है। इसमें क्रम संख्या 1 से लेकर 3 तक उल्लिखित डॉक्यूमेंट्स को मैं स्वीकार करती हूँ। इस बाबत मैं संबंधित पक्ष को अगली हेयरिंग में प्रस्तुत करने के लिए लिखती हूँ, परंतु क्रम संख्या 4 में उल्लिखित डॉक्यूमेंट, जो कि प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन की कॉपी है, नियमता आपको उपलब्ध नहीं कराई जा सकती। मैडम, प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट मेरे डिफेंस के लिए बहुत जरूरी है, इसे आप मुझे ना देकर रीजनेबल अपॉर्चुनिटी से वंचित कर रहे हो। राहुल जी, वो आपको नहीं दी जा सकती और ये निर्णय मेरा अंतिम निर्णय है, जो कि इंटरलॉकेटरी नेचर का है। आप इसके विरुद्ध कोई अपील भी नहीं कर सकते। ठीक है मैडम। सुधांशु जी, एडिशनल डॉक्यूमेंट्स प्राप्त होने पर आप राहुल जी को अगली हेयरिंग में इंस्पेक्ट करा दें।
और ध्यान रखें कि डॉक्यूमेंट सुरक्षित रहे। ठीक है मैडम, मैं इस बात का पूरा ख्याल रखूंगा। राहुल जी, क्या आपको और कुछ कहना है? हाँ मैडम, मैंने अपने डिफेंस विटनेसेस की लिस्ट भी आपको भेज रखी है। हाँ, वो मुझे प्राप्त हो गई है, जिसमें आपने अपने WO और AO को डिफेंस विटनेस के रूप में दर्शाया है। जी मैडम। मैं नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग 10 जून 2016 फिक्स करती हूँ। आज की सुनवाई अगली हियरिंग तक एडजर्न की जाती है। आप लोग PA के रूम में वेट करिए, मैं डेली ऑर्डर शीट तैयार करवाती हूँ, आप लोग उस पर हस्ताक्षर करके ही जाएंगे। ठीक है मैडम। इंक्वायरी ऑफिसर चार्ज ऑफिशियल द्वारा मांगे गए एडिशनल डॉक्यूमेंट्स को उनकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी से प्राप्त कर लेते हैं और फिर आज की हियरिंग स्टार्ट करते हैं। राहुल जी, सभी एडिशनल डॉक्यूमेंट्स हमें कंट्रोलिंग अथॉरिटी से प्राप्त हो गए हैं। मैं प्रेजेंटिंग ऑफिसर से कहती हूँ कि वे आपको इसका निरीक्षण करा दें। राहुल जी, जी ये एडिशनल डॉक्यूमेंट है, आप इनका निरीक्षण कर लें। क्या आप इन डॉक्यूमेंट से संतुष्ट हैं? जी मैडम, मैं संतुष्ट हूँ। ओके। मैं नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग 30 जून 2016 फिक्स करती हूँ और आज की कार्रवाई तब तक की हियरिंग तक एडजर्न की जाती है। ओके मैडम। सुधांशु जी, अगली हियरिंग रेगुलर हियरिंग होगी, उस दिन आप सभी लिस्टेड डॉक्यूमेंट्स के साथ उपस्थित हो ताकि डिसिप्लिनरी अथॉरिटी की तरफ से केस को प्रस्तुत कर सके। जी मैडम। मैं डेली ऑर्डर शीट तैयार करवाती हूँ, आप लोग उस पर हस्ताक्षर करके ही जाएंगे। आपने देखा, रेगुलर हियरिंग के लिए जो भी आवश्यक शर्तें हैं उन्हें अब तक पूरा किया जा चुका है और यहाँ से प्रिलिमिनरी हियरिंग स्टेज समाप्त होती है तथा रेगुलर हियरिंग की शुरुआत होती है। रेगुलर हियरिंग के शुरुआत में ही प्रेजेंटिंग ऑफिसर चार्जशीट के एनेक्सर 3 में लिस्टेड डॉक्यूमेंट्स को इंक्वायरी ऑफिसर के समक्ष प्रस्तुत करते हैं। आज की हियरिंग शुरू करते हैं। सुधांशु जी, क्या आप चार्जशीट में शामिल सभी लिस्टेड डॉक्यूमेंट्स ले आए हैं? यस मैडम, मैं सारे लिस्टेड डॉक्यूमेंट ले आया हूँ और आपके अवलोकनार्थ प्रस्तुत करता हूँ। मैंने डॉक्यूमेंट्स मार्क कर दिए हैं, आप लोग इस पर हस्ताक्षर कर दें।
सुधांशु जी, आपके स्टेट विटनेस कौन है? मैडम, मेरे स्टेट विटनेस जी ईस्ट लखनऊ के असिस्टेंट इंजीनियर श्री अतुल जी एवं जूनियर इंजीनियर श्री विशाल दिवाकर जी हैं। उनकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी कौन है? मैडम, जी ईस्ट लखनऊ उनकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी है। ठीक है, मैं जी ईस्ट को नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग में उनकी उपस्थिति अलाउ करने के लिए लिखती हूँ। थैंक यू मैडम। आपको और कुछ कहना है? यस मैडम। मैडम, मैं विटनेसेस और डॉक्यूमेंट्स के आधार पे चार्जेस प्रूव करूंगा और इस कोर्स ऑफ एग्जामिनेशन के दौरान यदि किसी डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ती है तो आपसे निवेदन करूंगा। ठीक है, थैंक यू मैडम। मैं नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग 25 जुलाई फिक्स करती हूँ और आज की सुनवाई तब तक के लिए एडजर्न की जाती है। ओके मैडम। आप लोग अभी वेट कीजिए, मैं डेली ऑर्डर शीट तैयार करवाती हूँ, आप लोग उस पर हस्ताक्षर कर दें। ठीक है। ओके मैडम। एनेक्सर 3 में लिस्टेड डॉक्यूमेंट्स के एग्जीबिट होने के बाद अब बारी आती है स्टेट विटनेसेस के एग्जामिन होने की। एग्जामिनेशन 3 स्टेजेस में होता है। सर्वप्रथम एग्जामिनेशन इन चीफ, तत्पश्चात क्रॉस एग्जामिनेशन, उसके बाद री एग्जामिनेशन। प्रेजेंटिंग ऑफिसर सर्वप्रथम स्टेट विटनेस का एग्जामिनेशन करता है, इसके बाद चार्ज्ड ऑफिसियल या उसका डिफेंस असिस्टेंट उनका क्रॉस एग्जामिनेशन करता है और यदि कोई बिंदु क्रॉस एग्जामिनेशन के दौरान ऐसा आता है जिसे प्रेजेंटिंग ऑफिसर को पुनः क्लियर करने की आवश्यकता है उसे फिर से प्रेजेंटिंग ऑफिसर री एग्जामिनेशन करता है। स्टेट विटनेसेस विटनेस का फिर से री एग्जामिनेशन होता है। हमारे इस केस में 2 स्टेट विटनेसेस हैं, एक तो शिकायतकर्ता स्वयं असिस्टेंट इंजीनियर अतुल कुमार और दूसरे उनके जूनियर इंजीनियर दिवाकर। आइए देखते हैं हम कि किस तरह से स्टेट विटनेसेस का एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जाता है। तो आज की हियरिंग स्टार्ट करते हैं। मैडम, आज मेरे साथ मेरे डिफेंस असिस्टेंट मिस्टर आकाश वर्मा जी आए हैं। नमस्ते मैडम। नमस्ते। आप मेरा केस देखेंगे मैडम? ओके। सुधांशु जी, क्या आपके दोनों विटनेस आए हैं? यस मैडम, मेरे दोनों विटनेस आ चुके हैं। आप अपने गांव को किस क्रम में एग्जामिन करना चाहेंगे? मैडम, मैं सबसे पहले असिस्टेंट इंजीनियर मिस्टर अतुल जी को बुलाना चाहूंगा। ठीक है, उनको बुला लीजिए। थैंक यू मैडम। नमस्ते। नमस्ते, बैठिए। मैडम, ये मेरे स्टेट विटनेस मिस्टर अतुल जी हैं, मैं इनको सबसे पहले एग्जामिन करना चाहूँगा। आप ही की लिखित कंप्लेंट पे मिस्टर राहुल जी पर चार्जेज इम्पोज किए गए हैं, तो मैडम मैं एग्जामिनेशन चीफ स्टार्ट करता हूँ। जी, शुरू कीजिए। हाँ, तो मिस्टर अतुल जी, आप अभी कहाँ पर पोस्टेड हैं? सर, मैं सर जी ईस्ट पर पोस्टेड हूँ। जी ईस्ट लखनऊ। जी, अभी वर्तमान में आपके जी ग्रेस इंजीनियर कौन है? सर, एट प्रेजेंट मिस्टर राकेश खन्ना जी हैं। राकेश खन्ना जी। ओके। अच्छा, आपने जिस बिल की बाबत कंप्लेन की थी वो बिल किस मत से संबंधित था? सर, वो एमएससीपी एरियर से रिलेटेड बिल है। एमएससीपी एरियर। जी। अच्छा, आपके एमएससीपी एरिया के बिल का अमाउंट कितना था और आपने इसको पीसीडीएससीसी मेन ऑफिस पास होने के लिए कब भेजा? सर, बिल का अमाउंट 1,20,900 है और मैंने पिछले साल इसे 7 दिसंबर को सबमिट किया था।
अच्छा, क्या आप इस बात से अवगत हैं कि कोई भी बिल किसी DSSC मेन ऑफिस में जो आपके द्वारा भेजा जाता है वो कितने दिनों के अंदर पास हो जाना चाहिए? हाँ सर, 7 working days का है, लिमिट 7 कार्य दिवस में पूरा हो जाना चाहिए, पास हो जाना चाहिए। 7 working days। अच्छा मिस्टर राहुल जी, आपसे कब और कहाँ मिलेंगे? सर, आपसे मुलाकात मेरे ऑफिस में हुई थी जब आप मिलने आए थे। अच्छा, ये आपके ऑफिस आए? जी। अच्छा मिस्टर राहुल जी ने आपसे आपके ऑफिस में आके क्या क्या बातें की? सर, वो मिलने आए और उसी अवसर पर उन्होंने अपना परिचय दिया और बताया कि मैं GEE से संबंधित बिल वही पास करते हैं। अच्छा, तो इन्होंने अपने आने की कोई वजह बताई उस समय? हाँ सर, इन्होंने बताया कि ये पास से गुजर रहे थे और इन्हें अचानक मेरे पेंडिंग बिल का ख्याल आया और तो इन्होंने सोचा कि मिलते चले, तो इसलिए ये मिलने आए थे। राहुल जी ने आपके ऑफिस में और क्या क्या बातें आपसे की? सर, ये इन्होंने बताया कि बिल में बहुत सारी कमियां हैं और लंबे समय का एरियर होने के कारण उन्हें पुराने रिकॉर्ड से लिंक करना है। अब चूंकि मुझे पैसे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो मैंने इनसे कहा कि आप बिल अति शीघ्र पास करवा दें और अगर फिर भी कोई बिल को तैयार करने में अगर कोई कमी है तो मैं उसे ठीक करा दूँगा। ओके, अच्छा इसके बाद भी इन्होंने कुछ आपसे कहा इस विषय में? सर, इन्होंने कहा मेरे से कि आप तो कुबेर के ढेर पे बैठे हुए हैं और आपको इतने कम पैसे की क्या ज़रूरत है, और फिर भी अगर आप हमें थोड़ा बहुत समझ लें तो हम ओनिफर्ट्स पे बिल जल्दी पास करवा देंगे। तो इस पर मैंने इनसे पूछा भी था कि आपको समझ लें का क्या मतलब, तो इन्होंने बताया कि इतने अमाउंट को बिल पास करने में आपको कम से कम 5,000 रुपये तो देने ही पड़ेंगे। तो इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया थी? सर, मैंने इनसे कहा कि आपकी जो धारणा है MES के बारे में कि मैं कुबेर के ढेर पर बैठा हूँ, ऐसी कोई गलत बात है सर, और आप मेरा बिल पास कराइए और मैं आपके प्रस्ताव पर विचार करूँगा। तो अतुल जी, आपने राहुल जी के प्रस्ताव पर कुछ विचार किया? हाँ सर, मैंने PCBA के GO एडमिन को एक शिकायती पत्र लिखा था। अच्छा अच्छा, अतुल जी क्या यही वो शिकायती पत्र है? हाँ सर, यही है, यही शिकायत मैंने की थी। मैडम, मेरा एग्जामिनेशन जी पूरा हुआ, थैंक यू। ओके राहुल जी। जी मैडम। क्या आप इनको क्रॉस एग्जामिन करना चाहेंगे? हाँ मैडम, मेरे डिफेंस असिस्टेंट इनका क्रॉस एग्जामिन करना चाहेंगे। ठीक है, आप क्रॉस एग्जामिनेशन शुरू कर सकते हैं। थैंक यू मैडम। तो अतुल जी, क्या बिल पास होने में विलंब होने पर आपने अपने कार्यालय के संबंधित अनुभाग से इस बाबत कोई जानकारी प्राप्त की? हाँ सर, मैंने जानकारी प्राप्त की। तो अनुभाग ने आपको क्या जानकारी दी? सर, अनुभाग ने बताया कि अभी बिल के पास होने की जानकारी PCD ऑफिस से प्राप्त नहीं हुई है और न ही मेरे बिल से संबंधित कोई आपत्ति प्राप्त हुई है। तो क्या आपने अपने कार्यालय से प्रधान यंत्रक कार्यालय को कोई रिमाइंडर भिजवाया? नहीं सर, मुझे इसकी कोई जानकारी नहीं। क्या आपके बिल के साथ कोई और बिल भी भेजे गए थे? सॉरी सर, इस बारे में भी जानकारी नहीं दे पाऊंगा। अतुल जी, क्या इससे पहले कभी आपने अपना कोई बिल पास कराने के लिए प्रधान नियंत्रक कार्यालय में पैसे दिए हैं? नहीं सर, मैंने कभी घूस नहीं दी। आपके कार्यालय में आने वाले आगंतुकों का क्या कोई रिकॉर्ड रखा जाता है? हाँ सर, कार्यालय के गेट पे एक विजिटर रजिस्टर है जिसमें आने जाने वाले लोगों की वहां एंट्रियां होती हैं। आपके अनुसार जब राहुल जी आपसे मिले तथा आपके बिल से संबंधित चर्चा की तो क्या उन्होंने आपसे बिल से संबंधित कोई विसंगतियों के बारे में चर्चा की?
हाँ सर, इन्होंने कमियां तो बहुत बताई कि मेरे बिल में बहुत कमियां हैं, लेकिन इन्होंने कोई पर्टिकुलर कमी को नहीं बताया। आपके अनुसार राहुल जी ने आपसे कहा कि आपके यहाँ कॉन्ट्रैक्टर से कमीशन लिया जाता है, तो क्या आप मुझे बताएंगे कि महीने में आप कमीशन से कितना कमा लेते हैं? मैडम, आई ऑब्जेक्ट। डिफेंस असिस्टेंट बहुत ही आपत्तिजनक एवं असम्मानजनक प्रश्न पूछ रहे हैं। इसका इस केस से कोई लेना देना नहीं है, अतः इसको पूछने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। आकाश जी, आप सिर्फ केस से संबंधित प्रश्न ही पूछे। ओके मैडम, मेरा क्रॉस एग्जामिनेशन पूरा हुआ, मुझे इनसे कुछ और नहीं पूछना है। ओके। सुधांशु जी, आप इनको री एग्जामिन करना चाहेंगे? यस मैडम, मैं अतुल जी को री एग्जामिन करना चाहूंगा। तो ठीक है, आप शुरू कर सकते हैं। थैंक यू मैडम। तो अतुल जी, आपके कार्यालय में जो भी लोग आते हैं, क्या वो बिना रजिस्टर में एंट्री किए भी जा सकते हैं अंदर? एक्चुअली सर, हमारे ऑफिस के प्रेमिसेस में पीसीडीए के दो ऑफिसेज और भी हैं, तो वहाँ के एम्प्लॉय अक्सर बिना एंट्री किए हुए जाते हैं। ओके मैडम, मेरा रिएग्जामिनेशन पूरा हुआ, थैंक यू। ओके, आपने सीओ की इस शिकायत के बारे में अपने जी को कुछ बताया था? हाँ मैडम, मैंने अपने जी साहब को इस बारे में मौखिक रूप से बताया था। आपके कार्यालय में पीसीडीए कार्यालय के पेंडिंग बिलों की मॉनिटरिंग का क्या सिस्टम है? सॉरी मैडम, इस बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है। ठीक है, आप पीए के रूम में वेट करिए और अगले विटनेस के एग्जामिनेशन के बाद आपको डिपोजिशन में सिग्नेचर करने के लिए बुलाया जाएगा। सुधांशु जी, आप अपने दूसरे विटनेस को अंदर बुला लीजिए। ओके मैडम। मैडम, ये स्टेट विटनेस नंबर दो मिस्टर निशा दिवाकर हैं, जो कि एमईएस में जे के पद पे पोस्टेड हैं। नमस्ते मैडम। नमस्ते मैडम, मैं इनका एग्जामिनेशन चीफ करना चाहूँगा। शुरू कीजिए। थैंक यू मैडम। निशा दिवाकर जी, क्या आप राहुल जी को, जो कि हमारे केस में चार्ज ऑफिसर हैं, उनको पहचानते हैं? जी, मैं राहुल जी को पहचानता हूँ। आपकी और राहुल जी की मुलाकात कब और कहाँ पर हुई? जी, मैंने राहुल जी को यही साहब के चैम्बर में बैठे हुए देखा था। यही साहब के चैम्बर में? जी। अच्छा, यही साहब के चैम्बर में राहुल जी और यही साहब के बीच में क्या बात हो रही थी? जी, यही साहब के एरियर के बिल को लेके यही साहब और राहुल जी में कुछ बातें चल रही थी। अच्छा, क्या इस चर्चा के दौरान कोई लेन देन की भी बात हुई थी? जी, कुछ लेन देन की बातें चल तो रही थी। विशाल जी, क्या राहुल जी ने 5,000 रुपए की भी मांग की थी? आई स्ट्रॉन्गली ऑब्जेक्टेड मैडम, यह एक लीडिंग क्वेश्चन है जिसे पूछा नहीं जाना चाहिए। सुधांशु जी, मैं इसे डिसअलाउ करती हूँ और साथ ही आप आगे भी इस प्रकार का प्रश्न ना पूछे। ओके मैडम। मैडम, मेरा एग्जामिनेशन चीज पूरा हुआ, थैंक यू। ओके राहुल जी, आप इनका क्रॉस एग्जामिन करना चाहेंगे? हाँ मैडम, मेरे डिफेंस असिस्टेंट इनका क्रॉस एग्जामिन करेंगे। तो ठीक है, आप क्रॉस एग्जामिनेशन शुरू कर सकते हैं। थैंक यू मैडम। तो दिवाकर जी, आप यही साहब के चैम्बर में पहले से बैठे थे या राहुल जी के आने पर आपको बुलाया गया था? जी, हम अपने सरकारी काम की चर्चा के लिए वहां पर पहले से ही मौजूद थे। वहां पर क्या क्या बातें हुई? जी, कुछ बिल पास करने की और कुछ लेन देन की बातें हो रही थी। बिल के अतिरिक्त भी कुछ बातें हुई? जी, बातचीत हो रही थी पर मुझे एग्जैक्टली याद नहीं। आपको याद नहीं है? जी। कार्यालय से आपके व्यक्तिगत बिल पास होने के बारे में आपका क्या अनुभव है? जी, कभी कभी विलंब हो जाता है, परंतु बिल पास हो जाते हैं। मैडम, मेरा क्रॉस एग्जामिनेशन पूरा हुआ, मुझे कुछ और नहीं पूछना है। सुधांशु जी, क्या आप स्टेट फिटनेस को री एग्जामिन करना चाहते हैं? यस मैडम, मैं
विशाल जी को रिक्वायरमेंट करना चाहूँगा। शुरू कीजिए। थैंक यू मैडम। विशाल जी, मुझे ये बताइए, हालांकि आपने अपने क्रॉस एग्जामिनेशन में बताया कि आपको बातें ठीक तरह से याद नहीं थी, फिर भी अपने मस्तिष्क पे जोर देके बताइए कि क्या वहाँ पर किसी घूस के लेन देन की बात हुई थी? जी, पूरा डिटेल तो याद नहीं, पर राहुल जी और ए साहब के बीच में कुछ घूस के लेन देन की बात हो गई थी। मैडम, मेरा एग्जामिनेशन पूरा हुआ, थैंक यू, मुझे कुछ और नहीं पूछना। राहुल जी, आप अपना डिफेंस लिखित रूप में देना चाहेंगे या मौखिक रूप में देना चाहेंगे? मैडम, मैं अपना डिफेंस लिखित रूप में देना चाहूंगा। तो ठीक है राहुल जी, आप अपना लिखित डिफेंस स्टेटमेंट अगली हेयरिंग में प्रस्तुत कीजिएगा और इसकी एक कॉपी पीओ को भी उपलब्ध करा दीजिएगा। ओके मैडम। तो ठीक है, नेक्स्ट डेट ऑफ हेयरिंग 16 अगस्त 2016 फिक्स करती हूँ और आज की हेयरिंग अगली डेट तक एडजर्न की जाती है। आप लोग अभी जाइएगा नहीं, मैं डेली ऑर्डर शीट और डिपोजिशन तैयार करवाती हूँ, उस पर हस्ताक्षर करके ही आप लोग जाइएगा। चार शीट के एनेक्सर 3 में लिस्टेड डॉक्यूमेंट्स के एग्जिबिट होने के बाद तथा स्टेट साइड विटनेसेस के एग्जामिनेशन होने के बाद अब बारी आती है डिफेंस साइड की, जिसमें सबसे पहले चार्ज्ड ऑफिशियल द्वारा मांगे गए एडिशनल डॉक्यूमेंट्स का एग्जिबिट किया जाता है। हमारे अगले सीन में यही कुछ देखने को मिलेगा। राहुल जी, आप अपना डिफेंस स्टेटमेंट लिखित रूप से लाए हैं? हाँ मैडम, मैं अपना डिफेंस स्टेटमेंट लिखित रूप में लाया हूँ, जिसकी एक कॉपी मैंने प्रेजेंटिंग ऑफिसर को भी दे दी है। आप अपने डिफेंस डॉक्यूमेंट्स प्रस्तुत करें। ओके मैडम। मैंने ये डॉक्यूमेंट्स मार्क कर दिए हैं, आप लोग पर इन पर सिग्नेचर कर दें। राहुल जी, क्या आपको और कुछ कहना है? जी हाँ मैडम, आप एमईएस का गेट एंट्री रजिस्टर देख सकती हैं, जिसमें मेरी एंट्री नहीं है। इससे इस बात का पता चलता है कि उस दिन मैं एमईएस ऑफिस नहीं गया था और मेरी वर्कबुक और कंट्रोल चार्ट में भी उस बिल का उल्लेख है, जिससे पता चलता है कि यह बिल उच्चाधिकारियों की जानकारी में था। ठीक है, मैं आपके डिफेंस विटनेसेस को नेक्स्ट डेट ऑफ हेयरिंग में प्रस्तुत होने के लिए उनके कंट्रोलिंग अथॉरिटी को लिखती हूँ और साथ ही आप उस डेट में उनकी प्रेजेंस सुनिश्चित करें। ठीक है मैडम। मैं नेक्स्ट डेट ऑफ हेयरिंग 2 सितंबर 2016 फिक्स करती हूँ और इसके साथ ही आज की हेयरिंग एडजर्न होती है। आप लोग डेली ऑर्डर शीट पर
हस्ताक्षर करके ही जाएंगे। थैंक यू मैडम। चार्ज ऑफिशियल द्वारा मांगे गए एडिशनल डॉक्यूमेंट्स का इंस्पेक्शन एवं एग्जिबिट होने के बाद अब बारी आती है डिफेंस साइड विटनेसेस के एग्जामिन होने की। डिफेंस साइड विटनेसेस को उसी प्रकार से एग्जामिन किया जाता है जिस प्रकार से स्टेट साइड विटनेसेस को। डिफेंस साइड विटनेसेस का भी एग्जामिनेशन तीन चरणों में ही होता है। सर्वप्रथम एग्जामिनेशन इन चीफ, जिसे कि चार्ज ऑफिशियल या उसके डिफेंस असिस्टेंट के द्वारा किया जाता है। तत्पश्चात क्रॉस एग्जामिनेशन, जिसे कि प्रेजेंटिंग ऑफिसर द्वारा किया जाता है, और इसके बाद आवश्यकता अनुसार री एग्जामिनेशन, जिसे कि पुनः चार्ज ऑफिशियल या उसके डिफेंस असिस्टेंट द्वारा कंडक्ट किया जाता है। हमारे वर्तमान केस में चूँकि चार्ज ऑफिशियल ने डिफेंस असिस्टेंट की मदद ली है, इसलिए उनके डिफेंस असिस्टेंट श्री आकाश वर्मा के द्वारा डिफेंस विटनेसेस का एग्जामिनेशन एवं री एग्जामिनेशन किया जाता है एवं क्रॉस एग्जामिनेशन प्रेजेंटिंग ऑफिसर के द्वारा किया जाता है। साथ ही साथ चार्ज ऑफिशियल भी अपने आप को डिफेंस विटनेस की भांति एग्जामिन करवा सकता है, इसलिए हमारे वर्तमान केस में चार्ज ऑफिशियल अपने आप को एग्जामिन कराते हैं और उनके डिफेंस असिस्टेंट दूसरे डिफेंस विटनेसेस की भांति उनका भी एग्जामिनेशन और री एग्जामिनेशन करते हैं और प्रेजेंटिंग ऑफिसर उनका क्रॉस एग्जामिनेशन करते हैं। आइए हम आने वाले अपने सीन में देखते हैं कि डिफेंस विटनेसेस का एग्जामिनेशन इन चीफ, क्रॉस एग्जामिनेशन और री एग्जामिनेशन किस प्रकार से होता है। तो आज की हियरिंग स्टार्ट करते हैं। राहुल जी, क्या आप स्वयं को डिफेंस विटनेस के रूप में प्रस्तुत करना चाहेंगे? हाँ मैडम, मैं स्वयं को डिफेंस विटनेस के रूप में प्रस्तुत करना चाहूंगा। आकाश जी, आप राहुल जी का एग्जामिनेशन इन चीफ शुरू करें। थैंक यू मैडम। तो राहुल जी, जी आपको कोई भी बिल कैसे प्राप्त होता है? सर, कोई भी बिल मुझे अपने डब्ल्यूओ के माध्यम से प्राप्त होता है। क्या आप सभी बिलों को अपनी वर्कबुक में चढ़ाते हैं? हाँ सर, मैं सभी बिल अपनी वर्कबुक में चढ़ाता हूँ। दैट्स गुड हैबिट। तो क्या आपने मिस्टर अतुल जो एई हैं उनका बिल भी अपनी वर्कबुक में चढ़ाया था? सर, उक्त बिल भी मैंने अपनी वर्कबुक में चढ़ाया था, जिसे डब्ल्यूओ से साइन भी करवाया था। उसे आप डिफेंस डॉक्यूमेंट में देख सकते हो। चार्जशीट के अनुसार आप दिनांक 29/16 को एमईएस ऑफिस गए थे? नहीं सर, उस दिन मैं एमईएस ऑफिस नहीं गया था, जिसे आप एमईएस गेट एंट्री रजिस्टर में देख सकते हैं, उसमें मेरी एंट्री नहीं है। पॉइंट टू बी नोटेड मैडम, दिनांक 29/16 को मिस्टर राहुल एमईएस ऑफिस नहीं गए थे। तो क्या आप मिस्टर अतुल से उनके ऑफिस में मिले थे? नहीं सर, जब मैं एमईएस ऑफिस गया ही नहीं तो उनसे मिलने का प्रश्न ही नहीं उठता। दैट इट्स मैडम, मेरा एग्जामिनेशन इन चीफ पूरा हो गया है। ठीक है। सुधांशु जी, आप राहुल जी को क्रॉस एग्जामिन करना चाहेंगे? यस मैडम, मैं राहुल जी को क्रॉस एग्जामिन करना चाहूंगा। तो ठीक है, क्रॉस एग्जामिन शुरू किया जाए। थैंक यू मैडम। तो राहुल जी, आपके सेक्शन में कोई भी बिल प्राप्त होता है जब, तो उसको कितने दिन के अंदर पास कर दिया जाता है? सर, 7 कार्य दिवसों के अंदर पास कर देते हैं। 7 कार्य दिवसों के अंदर? हाँ सर। तो आपको असिस्टेंट इंजीनियर अतुल जी के एमसीटी एरियर का बिल कब प्राप्त हुआ? सर, वह बिल मुझे 15 दिसंबर को प्राप्त हुआ था। 15 दिसंबर? जी सर। तो आपने उस बिल को कब पास किया? उस बिल को सर मैंने 4 फरवरी को पास कर दिया था।
तो राहुल जी, किसी भी बिल के पास होने में विलंब की स्थिति में क्या आपके कार्यालय में संबंधित कार्यालय को सूचित करने का कोई प्रावधान है? नहीं सर, हमारे यहाँ ऐसी कोई प्रैक्टिस नहीं है। ओके मैडम, मेरा क्रॉस एग्जामिनेशन पूरा हुआ, मुझे कुछ और नहीं पूछना है, थैंक यू। ठीक है आकाश जी, आप राहुल जी को री एग्जामिन करना चाहेंगे? यस मैडम। शुरू कीजिए। तो राहुल जी, आपने कहा कि आपके यहाँ 7 वर्किंग डेज में बिल पास करने का प्रावधान है, तो क्या साधारणतः सभी बिल 7 वर्किंग डेज में पास हो जाते हैं? सर, सामान्यतः सारे बिल हमारे यहाँ 7 वर्किंग डेज में पास हो जाते हैं, परंतु जिन बिलों में पुरानी लिंकिंग करनी होती है उन बिलों में 7 दिन से भी ज़्यादा समय लग सकता है। ओके That's it, ma'am. मेरा re-examination पूरा हुआ, मुझे और कुछ नहीं पूछना है। ठीक है, आज की hearing कल तक के लिए स्थगित की जाती है। आप लोग daily order sheet और deposition पर हस्ताक्षर करके ही जाइएगा। ओके ma'am, ओके ma'am। आज के हेरिंग स्टार्ट करते हैं। राहुल जी, आपके दोनों विटनेस आए हैं? हाँ मैडम, मेरे दोनों विटनेस आए हैं। आप अपने गवाहों को किस क्रम में एग्जामिन करना चाहेंगे? मैडम, सबसे पहले मैं मेरे WO श्री विनोद कुमार जी को एग्जामिन करना चाहूंगा। ठीक है, उन्हें बुला लीजिए। ओके मैडम। नमस्ते मैडम। नमस्ते, बैठिए। थैंक यू मैडम। मैडम, आप श्री विनोद कुमार जी मेरे WO हैं, मैं इन्हें मेरे डिफेंस विटनेस के रूप में प्रस्तुत करना चाहूंगा। ठीक है आकाश जी, आप डिफेंस विटनेस का एग्जामिनेशन इन चीफ शुरू कीजिए। थैंक यू मैडम। तो आप इनके WO हैं? जी सर। क्या आप मुझे बताएंगे आपके यहाँ बिल प्राप्ति का क्या नियम है? सर, हमारे यहाँ बिल सबसे पहले 8 सेक्शन में प्राप्त होता है, उसके बाद संबंधित टास्क वर्कर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। जी इससे मिस्टर अतुल का बिल संख्या 120 दिनांक 15 दिसंबर को प्राप्त हुआ था, परंतु दिनांक 29 जनवरी तक पास नहीं हुआ था, इसके बारे में आपको क्या कहना है? सर, इस बिल में पुराने डॉक्यूमेंट से लिंकिंग इन्वॉल्व थी, इस वजह से और वो सब डॉक्यूमेंट तुरंत उपलब्ध नहीं हो सकते थे, इस वजह से इस बिल को पास करने में इतना विलंब हुआ। ओके, डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल नहीं थे? जी सर। मिस्टर अतुल ने जो मिस्टर राहुल के ऊपर चार्ज लगाया है, इस संबंध में आपको क्या जानकारी है? सर, इस संबंध में मुझे कोई जानकारी नहीं है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि मिस्टर राहुल दिनांक 29/1/16 को कार्यालय आए थे? यदि आए थे तो कार्यालय से बाहर जाने की आपसे उन्होंने अनुमति मांगी थी? सर, राहुल जी 29/1/2016 को कार्यालय आए थे और इन्होंने कार्यालय से बाहर जाने की मुझसे कोई अनुमति नहीं मांगी। That's it, ma'am. मेरा examination chief complete हुआ, मुझे कुछ और नहीं पूछना है। सुधांशु जी, आप defense witness को cross examine करना चाहेंगे? बिल्कुल मैडम, मैं defense witness को cross examine करना चाहूँगा। तो ठीक है, cross examination शुरू कीजिए। थैंक यू मैडम। विनोद जी, अभी आपने defense assistant को बताया कि बहुत सारे पुराने प्रपत्रों की लिंकिंग इन्वॉल्व होने के कारण बिल पास करने में विलंब हुआ, परंतु सच्चाई यह है सभी प्रकार के एरियर्स बिलों में पुराने प्रपत्रों की लिंकिंग इन्वॉल्व होती है। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि आप अपने अधीनस्थ कर्मचारी का बचाव एवं उसके द्वारा किए गए विलंब को सही साबित करने का प्रयास कर रहे हैं।
हो सकता है इस बिल को पास करने में थोड़ा विलंब हुआ हो, पर श्री राहुल जी का इस बिल को पास करने में हुए विलंब में कोई दुर्भावना नहीं थी। यदि ऐसा होता तो वे इस बिल को अपने वर्क में प्रस्तुत नहीं करते, ना ही मैं इस बिल को अपने अनुभाग की एमपीआर में प्रस्तुत करता। क्या आप असिस्टेंट इंजीनियर के शिकायती पत्र के बारे में जानते हैं? सर, चूंकि कंप्लेंट पर्सनल थी और एमएस से कोई शिकायत नहीं प्राप्त हुई थी, इसलिए मुझे इस कंप्लेंट की कोई जानकारी नहीं थी, पर अभी मुझे इस कंप्लेंट की जानकारी है। मैडम, मेरा क्रॉस एग्जामिनेशन पूरा हुआ, दैट्स इट, थैंक यू। ठीक है आकाश जी, आप डिफेंस फिटनेस को रीएग्जामिन करना चाहेंगे? नहीं मैडम, मुझे इनको रीएग्जामिन नहीं करना। ठीक है विनोद जी, आप पीए के रूम में वेट कीजिए। थैंक यू मैडम। राहुल जी, ठीक आप अपने तीसरे विटनेस को बुला लीजिए। ठीक है मैडम, मैं बुला लेता हूँ। नमस्ते, बैठिए। धन्यवाद मैडम। आप मेरे अकाउंट ऑफिसर श्री दीपक पांडे जी हैं, इनको मैं अपने तीसरे विटनेस के रूप में प्रस्तुत करना चाहूंगा। आकाश जी, आप अगले डिफेंस विटनेस का एग्जामिनेशन इन चीफ शुरू कीजिए। ओके मैम। सर, क्या आप मुझे बताएंगे कि आपके अनुभाग में बिल कितने दिनों में पास हो जाते हैं? सर, सीजीपीए के निर्देशों अनुसार कोई भी बिल 7 वर्किंग डेज में पास होते हैं। क्या आपको मिस्टर अतुल एई के बिल की जानकारी थी? हाँ सर, इस बिल के विषय में मुझे पूरी जानकारी। तो बिल पास होने में विलंब क्यों हुआ? सर, मेरे सहायक लेखा अधिकारी ने मुझे बताया था कि क्योंकि इसमें पुराने लिंकिंग ज़्यादा थी, इसलिए ओवर पेमेंट के चांसेस थे, इसलिए कुछ देरी हुई। मैडम, मेरा एग्जामिनेशन इन चीफ कंप्लीट हुआ, मुझे इनसे कुछ और नहीं पूछना। ठीक है सुधांशु जी, आप डिफेंस फिटनेस को क्रॉस एग्जामिन करना चाहेंगे? यस मैडम, मैं दीपक जी को क्रॉस एग्जामिन करना चाहूंगा। ठीक है, आप क्रॉस एग्जामिनेशन शुरू करें। थैंक यू मैडम। दीपक जी, चार्ट ऑफिसर यानी कि राहुल जी और सहायक लेखा अधिकारी विनोद जी ने बताया कि बिल के पास होने में हुए विलंब का कारण पुराने प्रपत्रों की लिंकिंग थी। तो मुझे आप ये बताइए, क्या ऐसा अधिकांश बिलों में हो जाता है या केवल इसी पर्टिकुलर बिल के साथ हुआ? सर, जब किसी बिल में अधिक समय का एरियर इन्वॉल्व होता है या टास्क होल्डर के पास इस तरह के बिल अधिक संख्या में प्राप्त होता है तो कुछ देरी अवश्य होती है। ओके मैडम, मेरा क्रॉस एग्जामिनेशन पूरा हुआ, मुझे और कुछ नहीं पूछना है, थैंक यू। ठीक है आकाश जी, आप री एग्जामिन करना चाहते हैं? नहीं मैडम, मुझे इनको री एग्जामिन नहीं करना है। ठीक है, आप पीए के रूम में वेट कीजिए। धन्यवाद। राहुल जी, आप पर ए द्वारा लगाए गए आरोप के बारे में आपको क्या कहना है? मैडम, ए सब द्वारा लगाए गए आरोप निराधार एवं झूठा है, क्योंकि एमईएस वाले हमेशा गलत क्लेम्स भेजते हैं और रिकवरी होने पर ऑडिट अथॉरिटी से चिढ़े रहते हैं, इसलिए यह शिकायत निराधार एवं झूठी है। जे का कहना है कि उन्होंने दिनांक 29 जनवरी 2016 को एई साहब के कमरे में आपको देखा, इस विषय में आपको क्या कहना है? मैडम,
जेई साहब एई साहब के अधीनस्थ हैं, इसलिए 60-80 करके वो ऐसा बोल रहे हैं। इस प्रकार स्पष्ट है कि शिकायतकर्ता और उनके जेई बेबुनियादी आरोप लगा रहे हैं। ठीक है सुधांशु जी, आप अपना लिखित ब्रीफ मुझे 15 दिन के अंदर प्रस्तुत करेंगे और साथ ही इसकी एक प्रति राहुल जी को भी देंगे। और राहुल जी, आप पीओ से एक प्रति प्राप्त होने के पश्चात 15 दिन के अंदर अपना ब्रीफ मुझे प्रस्तुत करेंगे। हाँ मैडम, ठीक है। इसके साथ ही यह इंक्वायरी यहीं पर समाप्त होती है। आप लोग डेली ऑर्डर शीट और डिपोजिशन पर हस्ताक्षर करके ही जाएंगे। ओके मैम। और इस प्रकार इंक्वायरी संपन्न होती है। इंक्वायरी कंप्लीट होने के बाद इंक्वायरी ऑफिसर इंक्वायरी रिपोर्ट तैयार करेंगे, जिसे वो आदेश के लिए डिसिप्लिनरी अथॉरिटी के सम्मुख प्रस्तुत करेंगे। इंक्वायरी रिपोर्ट में जिन बिंदुओं का समावेश होना चाहिए वो हैं, नंबर 1 आर्टिकल्स ऑफ चार्ज एवं स्टेटमेंट ऑफ इम्प्यूटेशन ऑफ मिसकंडक्ट एंड मिसबिहेवियर, नंबर 2 डिफेंस ऑफ द गवर्नमेंट सर्वेंट ऑन ईच आर्टिकल ऑफ चार्ज, नंबर 3 एन असेसमेंट ऑफ एविडेंस ऑन ईच आर्टिकल ऑफ चार्ज, नंबर 4 द फाइंडिंग्स ऑन ईच आर्टिकल ऑफ चार्ज एंड रीजन देयर आर। इंक्वायरी रिपोर्ट के साथ इंक्वायरी ऑफिसर डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को एक फोल्डर भी प्रेषित करेंगे, जिसमें लिस्ट ऑफ एग्जिबिट्स प्रोड्यूस्ड बाय द प्रेजेंटिंग ऑफिसर, लिस्ट ऑफ एग्जिबिट्स प्रोड्यूस्ड बाय द गवर्नमेंट सर्वेंट, लिस्ट ऑफ प्रोसिक्यूशन विटनेसेस, लिस्ट ऑफ डिफेंस विटनेसेस, अ फोल्डर कंटेनिंग डिपोजिशन ऑफ विटनेसेस इन द ऑर्डर इन विच देवर एग्जामिन्ड, अ फोल्डर कंटेनिंग डेली ऑर्डर शीट्स, अ फोल्डर कंटेनिंग रिटन स्टेटमेंट ऑफ डिफेंस, रिटन ब्रीफ ऑफ बोथ साइड्स, एप्लीकेशन इफ एनी फाइल्ड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ इंक्वायरी एंड ऑर्डर्स पास्ड देयर ऑन, एज ऑल्सो ऑर्डर्स पास्ड ऑन ओरल रिक्वेस्ट मेड ड्यूरिंग द इंक्वायरी शामिल होंगे। इंक्वायरी ऑफिसर द्वारा प्रेषित इंक्वायरी रिपोर्ट प्राप्त करने के बाद डिसिप्लिनरी अथॉरिटी इसकी एक कॉपी चार्ट ऑफिशियल को उपलब्ध कराएंगे। साथ ही यदि इंक्वायरी रिपोर्ट में इंक्वायरी ऑफिसर द्वारा किसी चार्ज के प्रूफ होने या ना होने के पॉइंट ऑफ व्यू से डिसिप्लिनरी अथॉरिटी कोई कॉन्ट्रेरी पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं, तो इससे संबंध इस बारे में भी वो एक डिसेंट नोट के माध्यम से चार्ज ऑफिशियल को अवगत कराएंगे। साथ ही चार्ज ऑफिशियल को वो इन सब के बारे में 15 दिन का समय दे करके रिप्रेजेंटेशन देने का अवसर प्रदान करेंगे। इन 15 दिनों में चार्ज ऑफिशियल द्वारा रिप्रेजेंटेशन आने या ना आने दोनों की ही दशा में डिसिप्लिनरी अथॉरिटी फाइनल ऑर्डर इशू करेंगे। फाइनल ऑर्डर में डिसिप्लिनरी अथॉरिटी गवर्नमेंट सर्वेंट को पेनल्टी इम्पोज करने या एग्जोनरेट करने का स्पीकिंग ऑर्डर पास करेंगे। डिसिप्लिनरी अथॉरिटी के फाइनल ऑर्डर से संतुष्ट न होने की दशा में गवर्नमेंट सर्वेंट हायर अथॉरिटीज़ को अपील कर सकते हैं। डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स की यहीं से समाप्ति होती है, साथ ही हमारी इस फिल्म के विजुअल इलस्ट्रेशन की भी। आइए अब हम आपको फिल्म के अंतिम भाग में ले चलते हैं, जहां दर्शकों के मस्तिष्क में डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग से संबंधित उठने वाले कुछ सवालों का जवाब आप सुनने को पाएंगे। डॉक्यूमेंट्री फिल्म के तीसरे भाग में प्रश्नोत्तरी के माध्यम से अनुशासनिक विषयों को स्पष्ट करने का प्रयास किया गया है।
इस कड़ी में प्रश्नकर्ता अनुशासनिक मामलों पर प्रश्न पूछेंगे और उसका उत्तर देने के लिए एक उच्च स्तरीय पैनल है जिसमें माननीय रक्षा लेखा प्रधान नियंत्रक श्री संजीव कुमार जी, नियंत्रक क्षेत्रीय प्रशिक्षण केंद्र श्री सरोज कुमार जी एवं एकीकृत वित्तीय सलाहकार मध्य कमान श्री विजय कुमार जी हैं। अब आप लोग एक एक करके प्रश्न पूछेंगे और उन प्रश्नों के उत्तर पैनल के माननीय सदस्यगण देंगे। अब मैं आग्रह करता हूँ आप लोगों की तरफ से कि जिनको कोई प्रश्न पूछना हो उसमें अपना हाथ उठा के उसके बाद में प्रश्न पूछना प्रारंभ करेंगे। So my question is, when does a disciplinary proceeding deem to start? Disciplinary proceeding is deemed to start on service of the charge sheet to the charge officer. Yes. Can you give and we issue a charge sheet? आप मेजर पेनल्टी को डबल हो? जियो एन कैन इशू मेजर पेनाल्टी चार्जशीट में डबल है। सो माय क्वेश्चन इज कैन अ जियो एडमिन इंपोज अ मेजर पेनाल्टी टू द डब्ल्यू? नो द आंसर इज नो बिकॉज दिस डब्ल्यू जियो एडमिन इज नॉट ए अपॉइंटिंग अथॉरिटी डिसिप्लिनरी अथॉरिटी हु कैन इंपोज ए पेनाल्टी। Only disciplinary authority can impose a penalty, not DOAD. So answer is no. Sir, my question is, can department issue charge sheet on the same charges even though after acquittal by the court? It's a good question. The department can institute the departmental inquiry even after that. Sir, my question is, under what circumstances disciplinary authority can impose penalty without inquiry? Disciplinary authority can impose penalty without inquiry when an employee is held guilty in a criminal court. When it is not practicable to hold an inquiry, when the president is of the opinion that for the security of the country it is not expedient to hold the inquiry. So I've got one more question. Can the common proceeding process can be initiated in following cases like offices of central and state government, central government officials but governed by different set of disciplinary and appeal rules, serving and retired officers? The answer is no, straight away no. The reason behind it, the state government, central government, retired officials, they are governed by a different set of rule regulation. So this similar, at the same time, it cannot be initiated against all. So answer is no. Sir, common proceedings के लिए जरूरी है कि disciplinary authorities की chain होनी चाहिए और इसमें chain break हो जाती है। Sir, my question is, can disciplinary proceeding be initiated after retirement? The answer to your question is yes. Disciplinary authority or proceedings can be instituted against a retired government servant without within 4 years of the occurrence of the incident. That is number one. Number two is that sanction of the president will be required in all such cases. रिटायरमेंट के बाद में डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग तभी इनिशिएट किया सकते हैं जबकि अकरेंस से 4 साल हुआ हो, उससे अधिक न हुआ हो। और दूसरी चीज, प्रेसिडेंट की सैंक्शन जरूरी है। अगला कोई क्वेश्चन है किसी के पास? सर, माय क्वेश्चन इज, कैन इंक्वायरी ऑफिसर कंपेल द विटनेस टू बी प्रेजेंट ड्यूरिंग इंक्वायरी प्रोसीडिंग्स और प्रोड्यूस द डॉक्यूमेंट्स? इंक्वायरी ऑफिसर हैज नो पावर टू कंपेल द प्रेजेंस ऑफ द विटनेसेस and production of the documents. However, he can write to the head of the department or head of the offices to ensure the presence of witnesses and production of documents. Sir, my question is, can disciplinary authority be summoned as witness?
It's a really good question, because this is confusing. But the answer is yes. But it depends on the certain situations. When this inquiry officers consider there's a calling in this disciplinary authority is important as a witness, then he can call. So this inquiry officer can call the disciplinary authority. But when he has been called as a witness, the disciplinary authority is have to inform his superior for the direction and decisions before he is. डिसिप्लिन अथॉरिटी को इंक्वायरी अफसर समन कर सकता है, लेकिन चूंकि डिसिप्लिन अथॉरिटी इज द क्रिएशन ऑफ द डिसिप्लिन अथॉरिटी, इसलिए डिसिप्लिन अथॉरिटी को अपने नेक्स्ट हायर के पास जाना पड़ेगा। थैंक यू। सर, कैन ए प्रेजेंटिंग ऑफिसर बी समन्ड एज प्रोसिक्यूशन और डिफेंस विटनेस? यस, ए प्रेजेंटिंग ऑफिसर कैन बी called as a witness, but in that case disciplinary authority will have to appoint another presenting officer for the case. Sir, please tell us, when the present inquiry officer is changed in the middle of the inquiry or is transferred out, what course of action is required to be taken by the new inquiry officer? When the new inquiry officer is changed during the course of an inquiry, it is the discretion of the new inquiry officer to start the inquiry de novo, or he can start from the stage the previous inquiry officer has completed. इंक्वायरी के दौरान अगर कोई फ्रेश इंक्वायरी ऑफिसर अपॉइंट होता है तो ये इसके ऊपर निर्भर करता है, वो शुरू से इंक्वायरी प्रारंभ करें या जहां से पहला इंक्वायरी ऑफिसर छोड़ गया है उसके आगे से स्टार्ट करें। नेक्स्ट, और किसी का क्वेश्चन है कोई? सर, इज द डिसिप्लिनरी अथॉरिटी कॉम्पिटेंट टू रिवाइज और कैंसिल इट्स ऑन ऑर्डर? द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज दैट नो, because discipline once taken the decision, order has been issued, he cannot revise, he cannot cancel it, because this gives the impression of the manipulations. So disciplinary authority, once order is issued, he cannot revise and cancel his own order. Disciplinary authority jab koi nirnay leta hai to usko wo change nahi kar sakta, क्योंकि आदमी जो डिसिप्लिन प्रोसीडिंग्स में है उसके लिए जो रेमेडियल मेजर्स हैं वो है अपीलेट अथॉरिटी एंड रिविजनिंग अथॉरिटी। तो केवल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कर सकता है अपने डिसीजन को चेंज, बिकॉज ही हिमसेल्फ इज रिविजनिंग अथॉरिटी आल्सो, अदरवाइज नो डिसिप्लिन अथॉरिटी हैज एनी पावर टू चेंज हिज ऑर्डर। नेक्स्ट, और किसी का क्वेश्चन है? सर, माय क्वेश्चन इज, कैन एन इंक्वायरी ऑफिसर change his inquiry report after writing and forwarding it to disciplinary authority? After writing the report and forwarding it to the disciplinary authority, inquiry officer cannot change his report. Inquiry officer को वहीं तक रहता है जब तक वो inquiry report ना लिख दे। जिस दिन वो inquiry report लिख के दे दिया disciplinary authority को, उसका role खत्म। और किसी को कोई क्वेश्चन पूछना है? कैन डिसिप्लिनरी अथॉरिटी ऑर्डर ए फ्रेश इंक्वायरी व्हेन ही डज नॉट एग्री विद द रिपोर्ट ऑफ इंक्वायरी अफसर? डिसिप्लिनरी अथॉरिटी कैन नॉट ऑर्डर ए फ्रेश इंक्वायरी मेरली ही बिकॉज ही इज नॉट एग्रीइंग विद द रिपोर्ट ऑफ द इंक्वायरी ऑफिसर। व्हाट एवर फाइंडिंग्स आर टू बी गिवन बाय द डिसिप्लिनरी अथॉरिटी, he has to record his own reasons, and for disagreeing he has also to record on what points he is disagreeing with the inquiry officer, and he has to issue a speaking order in that case, but he cannot order a fresh inquiry in this case. जैसा आपको सर ने बताया कि इंक्वायरी ऑफिसर के जो फाइंडिंग्स हैं उसको चेंज करने के लिए डिसिप्लिन अथॉरिटी नहीं ले सकता है, लेकिन अपनी ओपिनियन उसकी रिपोर्ट के साथ में जाहिर कर सकता है अपने डिसेंट नोट के तहत। अगला किसी का क्वेश्चन है? सर, माय क्वेश्चन इज, वेदर चार्जेस कैन बी ड्रॉप
at this stage of initial written statement of defense? Yes, the charges can be dropped after the initial statement of defense by the charge official. If disciplinary authority is satisfied with the written defense, it charges can be dropped as initial statement. जैसे आपको पता है कि डिसिप्लिनरी अथॉरिटी ही कोई इंक्वायरी इनिशिएट करता है और चार्जशीट किसी के ऊपर चार्जेस लगाता है, तो उसको पूरा प्रेरोगेटिव है, एट एनी स्टेज ही कैन ड्राफ्ट द चार्जेस, ही कैन विथड्रॉ इवन द चार्जशीट। डिसिप्लिनरी अथॉरिटी इज टोटली एम्पावर्ड। किसी का और कोई क्वेश्चन? यस सर, कैन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया सस्पेंड द गवर्नमेंट सर्वेंट्स हु आर एम्प्लॉयड ऑन इलेक्शन ड्यूटी? Yes, Election Commission has got vast powers on two grounds. One is dereliction of duty, second is insubordination. On these two grounds, an official who is on election duty can be suspended by the Election Commission. Sir, is TADA admissible for retired government servant for appearing as defense assistant? Yes, TADA is admissible to the retired government servant for appearing as a defense assistant, but it has to be barred by the department office of the charge officer from which it belongs. Sir, my question is further cross-examination permissible when witnesses are re-examined? विटनेसेस के रीएग्जामिनेशन के बाद क्या उनको फिर से एग्जाम किया जा सकता है? When witness is re-examined, it is very much permissible to cross examination for him again. So answer is yes, it can be cross examination can be done. Yes, जैसा आप जानते हैं इंक्वायरी प्रोसीडिंग्स में इंक्वायरी ऑफिसर वहां का बॉस होता है, तो उसकी परमिशन से क्रॉस एग्जामिनेशन इज परमिसेबल। और किसी का कोई क्वेश्चन? यस सर, इज ए गवर्नमेंट सर्वेंट अंडर सस्पेंशन एलिजिबल टू फंक्शन एज डिफेंस असिस्टेंट? द आंसर टू द क्वेश्चन इज यस, बिकॉज इवन ए सस्पेंडेड गवर्नमेंट ऑफिशियल इज अ गवर्नमेंट ऑफिशियल एंड ही कैन बी वेरी मच एलिजिबल टू बी एंगेज्ड एज ए डिफेंस असिस्टेंट। तो जैसा आप लोगों ने देखा कि डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स के वेरियस जो प्रोविजंस थे, पहले हम लोगों ने उनको स्पष्ट करने का प्रयास किया, सीसीए रूल में क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या दिए हुए हैं इसके बारे में, वो सारे हाईलाइट किए गए। उसके बाद में एक मॉक चार्जशीट के माध्यम से एक ये कोशिश की गई कि कैसे इंक्वायरी प्रोसीडिंग्स चलती हैं, वो दिखाने का प्रयास किया गया। और उसके बाद में भी जो कुछ बचे हुए क्वेरीज रह गई थी, आप लोगों के मन में कोई क्वेश्चंस रह गए थे, उनको भी हमारे वरिष्ठ पैनल के माध्यम से उनको दूर करने का प्रयास किया गया। तो मैं समझता हूं कि ये जो हमारा प्रयास रहा है आरटीसी का, और इसमें जो तीनों पहलू लिए गए हैं, इससे सीसीए सीसीए रूल के सारे प्रोविजंस को और इंक्वायरी कैसे प्रैक्टिकली कंडक्ट करी जाती है, उस सारी चीजें इसमें कवर हो जाती हैं। अब ये मैं आशा करता हूँ कि जो हमारी ये वीडियो फिल्म बनी हुई है या ये जो डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनी है, ये ट्रेनिंग के लिए बहुत बड़ा एक एड साबित होगी। ये देख के कोई भी डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग कैसे स्टार्ट करी जाती है, उसके वेरियस क्या क्या आयाम होते हैं, ये सारी चीज़ें इसमें कवर होती हैं। और आप लोगों ने इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस फ्रेम करके रखे हुए थे, तो ये लास्ट में इसका और बहुत अच्छा, ये इस हमारे एफर्ट को और अच्छा बना देता है। मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत आभारी हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि आप लोगों ने इतने इतने अच्छे क्वेश्चंस पूछे और पैनल्स ने उनका बहुत अच्छा सा जवाब दिया। धन्यवाद। सर्वश्रेष्ठ हों, सर्वप्रिय हों, कार्य करें सर्वोत्तम, यही हमारा मूल मंत्र हो, यही हमारा लक्ष्य परम। सर्वश्रेष्ठ हों, सर्वप्रिय हों, कार्य करें सर्वोत्तम, यही हमारा